65-year-old Pratima Devi cares for 400 stray dogs, with around 120 living in and around her home in a shanty in New Delhi. ये तो हम अपना धर्म कर्म का मारे अपना ये कर रहे हैं, पुण्य कर रहे हैं। लोग तो देखता है तुम इतना डॉग पाल लिया, इतना खिला रहे हो, इतना पिला रहे हो, अभी कुछ भी करेगी थोड़ी क्या परेशानी है, हम खिला रहे हैं, तू तो नहीं खिला रहे। She earns money as a rag picker, and despite making only around 150 rupees a day, manages to keep her whole pack in good health. Not just feeding them, but making sure they're clean and vaccinated. और ये सब हमारा मोटारी यहाँ कुछ भी नहीं था, मेरे चाय की दुकान था पहला, मैं चाय बनाती थी यहाँ। पहला मेरे घर से 1-2 डॉग था, 1-2 डॉग होते होते सारा डॉग मोटारी बच्चा देने लगी। जब हम दुकान तोड़ दिया तो हमारे घर से कुछ भी नहीं था, मोटारी कुछ इनके देने के लिए कुछ नहीं था हमारे घर से। 2-4 दिन तो अभी ऐसे भूखा रही, इनके भी भूखा रखी। खत्ता से कूड़ा कूड़ा छाट के ले सा, मीट चिकन छाट के ले सा, इनके खिलाते थे। उसके बाद हम स्टार्टिंग करी जब हम इनके बचाना है, कैसे बचाओ। Pratima has rebuilt her tea stall and does get some help with the dogs nowadays. She started receiving donations of bread, milk and some money. An 18-year-old Vivek, who lives nearby, has been assisting her for 2 years. सुबह हम लोग 6 बजे उठते हैं, उसके बाद कुत्ते को पहले दूध देते हैं, फिर उसके बाद दोपहर को 12-1 बजे तक खाना खिला देते हैं, फिर शाम के टाइम दूध देते हैं, शाम 11-साढ़े 11 बजे तक मतलब रात को खाना खिलाया जाता है। हमें कुत्तों से बहुत प्यार है, इसलिए हम कुत्ते के साथ रहते हैं और इनका हेल्प करते हैं, केयर करते हैं। Although she has a family in her native village, Pratima doesn't want to return. बहुत खुश मिलता है, बहुत खुश है, हमें इनके साथ बहुत खुश है। हमें आदमी के साथ खुश, हमारा अपना पति के साथ खुश नहीं था इतना, इनके साथ जितना खुश है। मेरा पति क्या करा मेरे साथ क्या, मेरा 3 बच्चा हो गया, मेरा पति मेरे से 24 घंटा लौटता था, झटता था। मेरा बच्चा तो रोज कहता है गाँव ले जाओ आपको, तो हम बच्चे के बाद नहीं सुनते। बच्चे के लिए भी बहुत कुछ करा दिया और इनके लिए हम चाहता आरो कुछ अच्छा हो जाए, आगे हम इनके आरो अच्छा काम करिए जो अच्छा लोग सुन के ऐसे लोग। With her advancing age, Pratima is concerned about the future of her dogs. जो हमारा जगह कोई लेगी ये नहीं मालूम। हम जैसे इनके देखते हैं, खिलाते हैं, रात भर घूमते हैं, हम मरने के बाद कौन लेगी इसके जगह, कोई नहीं ले सकता, मुश्किल है। लोग पीछे हट जाता है डॉग देख के, तो डॉग के कौन देखेगी।